हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज हमारे पास आई हुई है एक एक्टिवा एचडी। दोस्तों, इस एक्टिवा में क्या इशू आ रहा है, आप गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो यहाँ से कटर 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 करके ऐसा कुछ आपको आवाज फीलिंग होती होगी। क्योंकि एक्टिवा में क्या होता है कि एक्टिवा का किक का जो रेचिट है वो अटक जाता है। तो इसी चक्कर में हमने इसका किक का चैम्बर पूरा बाहर निकाला हुआ है, किक का लॉक हमने, किक का रेचिट बाहर निकाला हुआ है पूरा। इसमें दिक्कत कहाँ आ रही है मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आप देखेंगे इसके जो खांचे हैं, आप ये वाला खांचा देख पा रहे हैं दोस्तों, जो बड़ा है सबसे। इसमें क्या आ रहा है कि ये आपका खांचा हल्का सा ऊपर से घिस गया है। आपको इस कंडीशन में क्या करना है, बस थोड़ा सा नेक्स्ट सा काम है, कुछ नहीं है। बस आपको यहाँ पे टाका रखवा देना है बेल्ट का। जैसे आप यहाँ पे बेल्टिंग का टाका रखवा देंगे, आपकी जो आवाज आती है ना कटर कटर के, वो बिल्कुल बंद हो जाएगी। और ऐसी और टिप्स के लिए मुझे सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, जब तक के लिए बाय।